Dear students, let us now talk about the next phylum, that is Ctenophora. Till now, so far we have discussed about two important phylums, that is Porifera and Coelenterata. The remarkable feature of Porifera was presence of pores on the body and a specialized canal system, that is presence of ostia through which the water with all the food particles will be entering. It will be digested by the choanocytes, which were the cells lining the spongocele cavity, and there will be an osculum through which the waste material will be removed. Another important thing Poriferans had was there was presence of sponging fibers and spicules, which worked as their endoskeleton. So that was something about Porifera. In the case of Coelenterata phylum, the most important feature is that all coelenterates will have radial symmetry and they will show alternation of generation, which is called metagenesis. मतलब ये जो coelenterates होते हैं वो दो life forms में देखने को मिलते हैं. एक होते हैं polyps और दूसरे होते हैं meduse. Polyps और meduse दोनों जो हैं, they are a part of a lifetime. मतलब half of the life will be in the form of polyp. And then after rest of the life will be in the form of meduse. Because polyps asexually reproduce to produce meduse, and meduse forms will be reproducing sexually to give rise to polyps. So in this way we have discussed about some important characters of coelenterates, and also another strange feature was presence of stinging cells, which was called nematocyst. So these were stinging cells for offense and defense, which were present in the phylum the Coelenterata. Now a similar phylum, very similar to Coelenterata, is the phylum Ctenophora. Coelenterata जैसे ही characters exhibit करने वाला एक और phylum है और उसे कहेंगे हम Ctenophora. The Ctenophora are commonly known as, sea walnuts or comb jellies. What are they commonly known as? Sea walnuts and comb jellies. Their appearance is like a walnut, right? So they are known as the sea walnuts, and they are also having presence of complex. जो अभी हम draw करेंगे तो आपको पता चलेगा. That another word used for it is comb jellies. ओके, ये ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं उनका कोई स्पेसिफिक सॉलिड स्ट्रक्चर नहीं, मतलब ये जो है दे आर वेरी सॉफ्ट एंड ट्रांसपेरेंट इन देयर स्ट्रक्चर. ओके, जस्ट लाइक द स्ट्रक्चर ऑफ जेलीफिश, ये भी कैसे होते हैं, ट्रांसपेरेंट जैसे दिखते हैं. नाउ इफ वी टॉक अबाउट देयर हैबिटेट, सो वी विल नो दैट दे आर एक्सक्लूसिवली मराइन. दे आर एक्सक्लूसिवली मराइन. एक्सक्लूसिवली मराइन कब कहा जाता है? जब उनका कोई भी फॉर्म फ्रेश वॉटर में या टेरेस्ट्रियल पे होता नहीं है. ये एक्वेटिक तो होते ही हैं डेफिनेटली, बट एक्वेटिक में भी सिर्फ कौन से? मराइन. ओके, दे आर नॉट फाउंड एट एनी अदर प्लेस. जबकि Coelenterata जो होते हैं दे विल बी फाउंड एट बोथ प्लेसेस. सी वॉटर में भी देखने को मिलते हैं और फ्रेश वॉटर में भी, जैसे हाइड्रा फ्रेश वॉटर में देखने को मिलता है, राइट right? तो यहां पे ये कैसे ऑर्गेनिजम्स है? एक्सक्लूसिवली मराइन है. इफ वी टॉक अबाउट देयर सिमेट्री, तो इनकी सिमेट्री जो है दैट इज आल्सो वेरी सिमिलर टू दैट ऑफ Coelenterata. सो दे आल्सो हैव अ रेडियल सिमेट्री. द सिमेट्री ऑफ दीज ऑर्गेनिजम्स इज रेडियल. दैट इज इफ यू पास अ प्लेन थ्रू एनी एक्सिस, पासिंग थ्रू द सेंट्रल एक्सिस, इट विल बी डिविजिबल इन टू टू इक्वल हाफ्स. So we can say that they are having a radial symmetry. If we talk about their level of organization, again same as Ctenophora, Coelenterata, tissue level of organization. So body consists of tissues, but there is absence of any organs or organ systems. Body जो है उसकी वो टिश्यूज से बनी हुई है, इसमें ऑर्गन या ऑर्गन सिस्टम्स नहीं है. मतलब Porifera में सेल लेवल का ऑर्गेनाइजेशन था, Coelenterata में टिश्यू लेवल का, Ctenophora में भी टिश्यू लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है. फाइलम्स प्रिपेयर करने का एक ही मेथड है. यू रिमेम्बर द डिफरेंसेस बिटवीन ईच ऑफ देम.
only then and then you will be able to remember characteristics of every phylum. Okay, तो तीनों में जैसे difference याद करते जाओगे वैसे आपको पता चलेगा right? What are the characteristics that you have to remember? Level of organization will be tissue level of organization. If we talk about their germ layers, so just like cylindrata, these organisms are also diploblastic. So having two germ layers, ectoderm है और endoderm है और बीच में mesoderm की जगह पे mesoglia है. So they have only two germ layers. मतलब अभी तक में cylindrata और tenophora, both of them are diploblastic organisms. Now, the special feature is presence of 8 external rows of ciliated comb plates. What do they have? Presence of 8 external rows of ciliated comb plates. मतलब इनके पास ciliated structure है that helps in locomotion. So for movement, they have presence of ciliated comb plates. And these ciliated comb plates are just an structure which you can see in your textbook also. You have a diagram also of the organism. तो आप देख सकते हो उसमें 8 जो ऐसे stripes जैसा दिख रहा है. और वो जो stripes जैसा दिख रहा है उसे हम कहते हैं comb plates. और ये comb plates पे innumerable cilia होता है. And that cilia helps in the movement, that helps in the locomotion of this organism. If we talk about their digestion, then digestion is both extracellular and intracellular, right? Just like cylindrata. Cylindrata में क्या था? There was one gastrovascular cavity, एक ही तरफ opening था, उसे क्या कहा था? Hypostome कहा था. Same way यहाँ पे भी digestive system incomplete ही होता है. इसलिए half of the food will be digested in that cavity and rest of the food will be digested inside the cells. So such a type of digestion will be both extracellular as well as intracellular digestion. दोनों ही रहेगा इसके पास. Another important character. Now another remarkable feature is bioluminescence is ability to glow up in dark, right? So these organisms have an ability to shine, to emit the light. ये light emitting organisms होते हैं और ऐसे light emitting organisms जो होते हैं उनके ज्यादा कोई examples नहीं है. Particularly it belongs to phylum Tenophora. तो टीनोफोरा फाइलम के दो कैरेक्टर्स बहुत ही अनयूजुअल हो गए. पहला कैरेक्टर कौन सा? प्रेजेंस ऑफ द 8 कोम्ब प्लेट्स विच आर सीलिया कंटेनिंग रीजन एंड दे आर हेल्पफुल इन लोकोमोशन. एंड सेकेंड रिमार्केबल फीचर इज बायोल्यूमिनेसेंस, दैट इज द एबिलिटी टू ग्लो अप, एबिलिटी टू लाइट अप. इसे कहा जाता है बायोल्यूमिनेसेंस. वरना डाइजेशन तो है वो सिलेंड्रेट्स की तरह ही है, राइट? सेक्सेस की बात करें तो सेक्सेस are not separate. Male और female organisms जो होते हैं वो अलग नहीं होते, एक ही organism में होते हैं. इसलिए इसे भी क्या कह सकते हैं? Hermaphrodite. The term which can be used for it is hermaphrodite. So there is no difference in male and female organisms. It is one and the same only. Same organism will be having both sexes. Fertilization is external. जब भी external fertilization कहा जाए मतलब gametes पानी में release हो रहे हैं और पानी में fuse हो रहे हैं, इसलिए उसे कहा जाता है external. Internal fertilization मतलब when the egg and sperm are fertilized within the female organism,
तो उसे इंटरनल फर्टिलाइजेशन कहते हैं। पर अगर दोनों ही गैमेट्स पानी में रिलीज कर दिए गए हैं और पानी में कहीं पे फ्यूज हो रहे आउटसाइड द बॉडी, तो उसे क्या कहा जाता है? एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन कहा जाता है। इनमें जो रिप्रोडक्शन होता है वो हमेशा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, देयर इज नो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन इज ऑलवेज सेक्सुअल, मतलब गैमेट्स हमेशा इन्वॉल्व होते हैं, इसलिए मेल और फीमेल गैमेट जो है वो कहां पे रिलीज हो जाते हैं? पानी में रिलीज हो जाते हैं। और पानी में रिलीज हो जाने के बाद ये गैमेट्स जो है वो वहां पे पानी में फ्यूज हो जाएंगे एंड दे विल गिव राइज टू लार्वा। सो डेवलपमेंट इज इनडायरेक्ट विथ लार्वल स्टेजेस। ये जो ऑर्गेनिजम्स हैं, इसमें इनडायरेक्ट डेवलपमेंट क्यों कहा जाता है? क्योंकि डायरेक्ट यंग वन नहीं बन रहा, उसकी जगह पे क्या बन रहा है? लार्वा बन रहा है। और लार्वा जो है दैट विल ग्रो इनटू एन अडल्ट, इसीलिए डेवलपमेंट कैसा होता है? इनडायरेक्ट। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन मतलब जिसमें गैमेट्स फ्यूज होता है, वैसे रिप्रोडक्शन को सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहा जाता है। तो हमने जो कॉम्ब प्लेट्स की बात की थी वो ऐसे कुछ दिखेंगे, लाइक दिस। ऐसे प्लेट्स लाइक स्ट्रक्चर्स दिखेंगे एंड देयर विल बी प्रेजेंस ऑफ न्यूमरस सीलिएटेड सेल्स। आई एम जस्ट ड्रॉइंग इट सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड वेयर आर दीज कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट एंड हियर दे विल बी हैविंग स्ट्रक्चर लाइक टेंटेकल्स। ओके, दे मे और मे नॉट हैव टेंटिकल्स। स्टिनोफोरा फाइलम में जो टेंटिकल्स जो सिलेंट्रेट्स में प्रेजेंट थे, वैसे टेंटिकल्स जरूरी नहीं है प्रेजेंट हो। ओके, सो देयर विल बी प्रेजेंस ऑफ दीज स्ट्रक्चर्स विद दे विल ऑल्सो हैव सीरिया फॉर लोकोमोशन। और इसके अंदर होंगे इनकी पूरी डाइजेस्टिव सिस्टम। सो डाइजेस्टिव सिस्टम एंड एवरीथिंग विल बी प्रेजेंट इन दिस पार्ट। हाउएवर दीज ऑर्गेनिजम्स आर ट्रांसपेरेंट एंड यू कैन सर्च इट आउट दैट देर आर वेरी फ्यू स्पीसीज ऑफ दीज ऑर्गेनिज्म दिस फाइलम दैट आर प्रेजेंट। सो हियर वी आर राइटिंग द एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल प्लूरो ब्रैकिया एंड टीनो प्लेना। You have to remember two examples over here, Pleurobrachia and Tinoplana. Pleurobrachia and Tinoplana are the two examples of this phylum that you have to remember. इसके पहले जब ये प्रिपेयर करो तो पॉरीफेरा के examples प्रिपेयर करो, सिलेंड्रेटा के वापस प्रिपेयर करो एंड देन गो फॉर द थर्ड फाइलम, राइट? तो जैसे जैसे फाइलम्स बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे examples बढ़ते जाएंगे। So what you have to do is you have to prepare it, write it for 2 to 3 times. You have to write the spellings for few times so that you can memorize these examples. वरना examples के बिना इस chapter में कुछ नहीं है, आपको सब याद रखना ही पड़ेगा। तो basically phylum Tinophora, they are known as comb jellies or sea walnuts. क्या है इनका? Marine organisms है, symmetry radial है, level of organization tissue का है और जर्म लेयर्स में इनके पास सिर्फ 2 layers है, डिप्लोब्लास्टिक है। स्पेशल फीचर्स 2 याद रखने, एक है बायोल्यूमिनेसेंस और एक है प्रेजेंस ऑफ सीलिएटेड कॉम्ब प्लेट्स। ओके, ये 2 स्पेशल कैरेक्टर्स है। दूसरा, डाइजेशन दोनों होते हैं एक्स्ट्रा सेल्यूलर और इंट्रा सेल्यूलर। सेक्सेस जो है वो अलग नहीं है, हर्मोफ्रोडाइट ऑर्गेनिजम्स है, राइट? फर्टिलाइजेशन जो है वो बाहर एक्सटर्नली होता है, रिप्रोडक्शन हमेशा सेक्सुअल होता है और डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है। 2 एग्जाम्पल्स है प्लूरोब्रैकिया एंड टिनोप्लेना। नेक्स्ट वी टॉक अबाउट द फाइलम प्लैटीहेलमिंथस। सो आफ्टर टिनोफोरा लेट अस टॉक अबाउट द नेक्स्ट फाइलम दैट इज फाइलम प्लैटीहेलमिंथस। अब हम दूसरे फाइलम की बात कर रहे हैं। तो अभी तक हमने पॉरीफेरा, सिलेंट्रेटा,
Ctenophora, and the fourth phylum to understand is Platyhelminths. These Platyhelminths organisms are commonly known as flatworms. What are they commonly known as? Flatworms. They are known as flatworms because they are dorso-ventrally flattened. ठीक है, तो ये जो फाइलम है Platyhelminths, हेलमिंथ मतलब वॉर्म लाइक ऑर्गेनिज्म. ये जो ऑर्गेनिज्म है वो वॉर्म लाइक ऑर्गेनिज्म होते हैं. और ये वॉर्म लाइक ऑर्गेनिज्म कैसे हैं कि डॉर्सल साइड और वेंट्रल साइड दोनों से फ्लैट है, इसलिए इन्हें कहा जाता है डॉर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड ऑर्गेनिजम्स, राइट. और इसीलिए इसका कॉमन नेम क्या है, फ्लैटवॉर्म्स है. डॉर्सल साइड मतलब मैंने पहले भी कहा था, अगर हमारी बॉडी कंसिडर करे तो ये जो बैकबोन जिस तरफ है वो डॉर्सल है और हमारा फेस जिस तरफ है दैट इज अवर वेंट्रल साइड. ओके, तो ऑर्गेनिजम्स जो दूसरे होते हैं वो भी ऐसे हो सकते हैं कि डॉर्सो वेंट्रली वो कैसे हैं, फ्लैट है, इसलिए इनको क्या कहा जाता है, फ्लैटवॉर्म्स कहा जाता है. नाउ If we talk about their habitat, तो ये organisms जो होते हैं वो mostly endoparasitic in animals as well as humans. अब endoparasite का मतलब क्या है, endo मतलब अंदर और पैरासाइटिक मतलब अ पैरासाइट लाइक ऑर्गेनिज्म. पैरासाइट मतलब जो ऐसा होता है कि वो होस्ट पे रहता है और होस्ट के न्यूट्रिएंट्स अब्सॉर्ब करता है और होस्ट को हार्म करता है, ऐसे ऑर्गेनिजम्स को पैरासाइटिक कहा जाता है. तो जो पैरासाइट दोनों तरह के होते हैं, एक्टोपैरासाइट्स भी होते हैं और एंडोपैरासाइट्स भी होते हैं. तो जो पैरासाइट्स बॉडी के बाहर रहते हैं उन्हें एक्टोपैरासाइट कहा जाता है, जैसे कि लीच. ओके, और लीच इस फाइलम में बिलोंग नहीं करता. फिर ऐसे भी पैरासाइटिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो हमारी बॉडी के अंदर रहते हैं. तो वैसे ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं पैरासाइटिक होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, दे आर नोन एज द एंडो पैरासाइटिक ऑर्गेनिजम्स. ओके, सो दे आर एंडो पैरासाइटिक ऑर्गेनिजम्स. अनदर इंपॉर्टेंट फीचर इज इफ वी टॉक अबाउट देयर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन इन दीज ऑर्गेनिजम्स इज गोइंग टू बी, अभी तक सेल लेवल था, फिर टिश्यू लेवल था, अब यहां पर क्या है, ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. मतलब ये ऑर्गेनिजम्स के पास क्या होता है, ऑर्गन्स होते हैं बट दे आर नॉट इन टू ऑर्गन सिस्टम. सिर्फ क्या प्रेजेंट है, ऑर्गन्स प्रेजेंट है. मतलब एक्सक्रीशन के लिए कोई ऑर्गन होगा, राइट, रेस्पिरेशन के लिए कुछ होगा, इसलिए ऐसे ऑर्गन्स हैं पर प्रॉपर सिस्टम्स नहीं है इनके पास. जर्म लेयर्स की बात करें तो दीज आर द फर्स्ट ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिजम्स. फर्स्ट ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म, ट्रिप्लोब्लास्टिक मतलब हमें पता है कि इनके पास तीन जर्म लेयर्स होंगे, एक्टोडर्म, मिजोडर्म और एंडोडर्म, राइट. अगर सिलम की बात करें, इफ वी टॉक अबाउट सिलम, then these organisms are acylomate, means they have presence of three germ layers but they don't have cilium, right. Cilomic cavity इनमें नहीं है, इसलिए cylomate में नहीं आएंगे, किसमें आएंगे, acylomate. तो basic characters क्या है, Platyhelminths को commonly कहा जाता है flatworms क्योंकि ये dorsally और ventrally कैसे है, flat है. second, दीज ऑर्गेनिजम्स का अगर हैबिटेट पूछा जाए तो ये सारे ही एंडोपैरासाइटिक होते हैं, बॉडी के अंदर ही ये सर्वाइव करते हैं. अनदर कैरेक्टर इज लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है ऑर्गन लेवल, और अगर जर्म लेयर्स पूछा जाए तो सबसे पहले ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिजम्स है. लास्टली सिलम है तो दीज ऑर्गेनिजम्स आर एसिलोमेट, क्योंकि इनके पास सिलम होता नहीं है इसलिए एसिलोमेट ऑर्गेनिजम्स है. नेक्स्ट कैरेक्टर, इफ यू टॉक अबाउट द प्रेजेंस ऑफ स्पेशल फीचर, सो स्पेशल फीचर इज
special feature is presence of hooks and suckers. अब ये जो special organisms है इनके पास क्या है, hook और sucker like structures. Hooks जो होते हैं that is an anterior pointed structures that will be attaching to the host organism. जैसे कि digestive tract है तो वहां पे ये organisms क्या हो जाते हैं, with the help of hooks and suckers they attach to these sides. And from these sides, they help, hooks and suckers help in attachment to the host and absorb the nutrients from the host. मतलब host के जो nutrients हैं डायरेक्टली ही वो न्यूट्रिएंट्स को क्या कर लेना है, अब्सॉर्ब कर लेता है. तो हुक्स और सकर्स की मदद से वो कोई लोकेशन पे अटैच होते हैं और अटैच होने के बाद दे विल बी डायरेक्टली अब्सॉर्बिंग द न्यूट्रिएंट्स फ्रॉम द होस्ट ऑर्गेनिज्म. दैट इज हाउ दीज ऑर्गेनिजम्स विल बी सर्वाइविंग विद इन द बॉडी. क्योंकि हमने पहले ही कहा है ये ऑर्गेनिजम्स कैसे हैं, एंडो पैरासाइटिक, बॉडी के अंदर रहेंगे और बॉडी को हार्म करेंगे, डायरेक्टली न्यूट्रिएंट्स को अब्सॉर्ब कर लेंगे. तो एंडो पैरासाइटिक ऑर्गेनिजम्स है ये. अगर इनके डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें तो डाइजेस्टिव सिस्टम जो है इनकी वो कैसी होती है, कंप्लीट नहीं होती, इसलिए इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव ट्रैक इज प्रेजेंट. डाइजेस्टिव सिस्टम इज इनकम्प्लीट. और इसमें एक एग्जाम्पल है टेप वॉर्म. तो टेप वॉर्म में डाइजेस्टिव सिस्टम इज एब्सेंट, मतलब टेप वॉर्म के पास तो डाइजेस्टिव सिस्टम ही नहीं है. मतलब ऐसा कह सकते हैं कि डाइजेशन के लिए इनके पास कुछ स्पेशलाइज इतना है नहीं. वैसे तो इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है पर उसमें भी टेप वॉर्म इज एन ऑर्गेनिज्म जिसे टेनिया बोले जाता है. इट इज नॉट हैविंग एनी डाइजेस्टिव सिस्टम. सर्कुलेटरी सिस्टम का यहाँ पे कोई चांस ही नहीं है, देयर इज नो एग्जिस्टेंस ऑफ सर्कुलेटरी सिस्टम. ओके, नेक्स्ट वी टॉक अबाउट द सेक्सेस. सो सेक्सेस आर नॉट सेपरेट. ओके, सो सेक्सेस जो है वो सेपरेट नहीं है, हर्मफ्रोडाइट ऑर्गेनिजम्स है. मतलब दोनों ही कैरेक्टर्स एक में ही होंगे, राइट, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स एज वेल एज फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स इन द सेम ऑर्गेनिज्म. फर्टिलाइजेशन इज इंटरनल. सो फर्टिलाइजेशन इज गोइंग टू अकर इनसाइड द बॉडी ऑफ द होस्ट ऑर्गेनिज्म, सॉरी इनसाइड द बॉडी ऑफ द प्लैटीहेल में. मतलब बाहर नहीं होने वाला, पानी में रिलीज हो रहा है और वहां पे गैमेट्स फ्यूज हो रहा है, ऐसा नहीं है. इनसाइड यहां पे फर्टिलाइजेशन कहां हो रहा है, इनसाइड द ऑर्गेनिज्म इटसेल्फ. ओके, सो फर्टिलाइजेशन इज इंटरनल एंड देयर डेवलपमेंट, इनका डेवलपमेंट कैसा होता है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है. मतलब लार्वल स्टेजेस आर इन्वॉल्व, लार्वल स्टेजेस होंगे इनमें, लार्वा पहले फॉर्म होगा फिर अडल्ट फॉर्म होगा. अनदर थिंग इज दैट देयर इज प्रेजेंस ऑफ स्पेशलाइज्ड सेल्स कॉल्ड फ्लेम सेल्स. फ्लेम सेल्स होते हैं जिसे कहा जाता है प्रोटोनेफ्रीडिया. फ्लेम सेल्स और प्रोटोनेफ्रीडिया आर द सेल्स विच आर फॉर अ वेरी इंपॉर्टेंट कैरेक्टर, दैट इज एक्सक्रीशन एंड ऑस्मो रेग्यूलेशन. तो एक्सक्रीशन और ऑस्मो रेगुलेशन के लिए, ऑस्मो रेगुलेशन मतलब मेंटेनिंग द अमाउंट ऑफ द सॉल्ट्स एंड वाटर इन द बॉडी. तो एक्सक्रीशन के लिए स्पेशलाइज्ड सेल्स होते हैं जिसे कहा जाता है फ्लेम सेल्स. तो फ्लेम सेल्स या प्रोटोनेफ्रीडिया आर द स्ट्रक्चर्स फॉर एक्सक्रीशन एंड ऑस्मो रेगुलेशन. ऑर्गेनिजम्स लाइक, एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसका बहुत ही रिमार्केबल फीचर है प्लेनेरिया. It has ability of regeneration. ये आपने पढ़ा होगा कि प्लेनेरिया जो है, if it is cut into pieces,
then the planaria will be, each piece will be giving rise to a new organism. तो अगर इनको कट कर दिया जाए तो भी नया ऑर्गेनिज्म जनरेट कर सकते हैं. ऐसी प्रॉपर्टी को कहते हैं द एबिलिटी टू रीजनरेट. दे कैन रीग्रो, दे कैन रीजनरेट अ लॉस्ट पार्ट. सो दैट इज अबाउट प्लेनेरिया. हर एक ऑर्गेनिज्म में रीजनरेशन की एबिलिटी नहीं है, प्लेनेरिया में है स्पेसिफिकली. ठीक है, तो अगर एग्जाम्पल्स लिखने हो तो अभी मैंने कहा टेनिया विच इज द फर्स्ट एग्जाम्पल, उसे हम कहेंगे टेप वॉर्म. दूसरा एग्जाम्पल प्लेनेरिया. और भी एग्जाम्पल्स है जैसे कि लिवर फ्लूक, जिसे फैस्कियोला कहा जा रहा है. तो अभी तक आपने प्लैटीहेलमिंथस के बारे में समझ लिया होगा. प्लैटीहेलमिंथस का हैबिटेट जो है वो एंडोपैरासाइटिक है, फ्लैट वॉर्म्स है, डॉर्सो वेंट्रली फ्लैट होते हैं. लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गन लेवल, जर्म लेयर कैसा है, फर्स्ट ट्रिप्लोब्लास्टिक. सिलम में इनके पास सिलम नहीं है इसलिए एसिलोमेट है. हुक्स और सकर्स होते हैं जिसकी मदद से वो न्यूट्रिएंट्स को अब्सॉर्ब करते हैं फ्रॉम द होस्ट. डाइजेस्टिव सिस्टम इनकम्प्लीट होता है और टेपवॉर्म जैसे ऑर्गेनिजम्स में डाइजेस्टिव सिस्टम ही नहीं होता. सेक्सेस जो है वो सेपरेट नहीं है, फर्टिलाइजेशन इंटरनल है. राइट, टिनोफोरा में क्या था, एक्सटर्नल. डेवलपमेंट इनका इनडायरेक्ट है, लार्वा इन्वॉल्व होता है. फ्लेम सेल्स होते हैं एक्सक्रीशन और ऑस्मोरेगुलेशन के लिए, और प्लेनेरिया में रीजनरेशन की एबिलिटी भी होती है. So that is all about the phylum Platyhelminths. Next we will discuss about Escalminthes phylum.